अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आज आप बता सकते हो हम कहाँ पे आए हैं? आज आप यहाँ पे नाज गोट फार्म में आए हैं जो शाहपुर में है, दसई गांव। फ्रॉम शाहपुर टू दसई इज अराउंड 6 to 8 किलोमीटर्स। अच्छा, उतनी दूर में दसई गांव के अंदर आप आए हैं। तो अगर यहाँ पे किसी को आना है तो कैसे आएगा? वेरी सिंपल, मुंबई से आप आएंगे तो यहाँ से शाहपुर उतरे, शाहपुर से आप कोई भी ऑटो रिक्शा या कोई व्हीकल आपके पास है तो 6 से 8 किलोमीटर दसई गांव आता है। हाईवे टच ही है गांव के अंदर। ये हमारा छोटा सा फार्म है। तो यहाँ पे आपके पास कौन सी ब्रीड्स है? बेसिकली हमने यहाँ पे सिर्फ सोजत में ज़्यादा कंसंट्रेट किया है। जो ट्राई कर रहा हूँ कि सोजत की प्योर क्वालिटी जो हर मंडी में दिखाई नहीं देती है, यहाँ पे लेके आके उनको लाया हूँ। सोजत में भी डिफरेंट काइंड्स ऑफ क्वालिटी रहती है। सिर्फ वाइट बकरे होने से सोजत नहीं होते। सोजत में प्योरिटी होती है और सोजत में नॉर्मल भी होती है। जो ब्लैक स्किन में भी होती है, पिंक स्किन में भी होती है। मेरे पास सारे पिंक स्किन में है। विद 90% ऑफ गोट्स आर वाइट आइज, मार्बल सिंह, मार्बल हो। तो टोटल अपने पास कितने बकरे अभी बेचने के लिए हैं? वैसे मेरे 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 फार्म में टोटल 30 जानवर है, जिसमें बकरी और बकरे मिला के, और फॉर सेल मेरे पास अराउंड 20 है। तो आपको बकरियाँ सेल नहीं करनी है? जी नहीं, बकरियाँ मैं ब्रीडिंग के लिए रखा हूँ मेरे, कि नस्ल मुझे प्योर निकालनी है इस वजह से। तो अभी फिलहाल आप कह रहे हो कि आपके पास 20 बकरे सेल करने के लिए। जी, तो ये बकरे जो भी है अपने को सेल करने के लिए, तो कितने दांतों पे है? मेरे बकरे सारे एक दो छोड़ के सारे 2 दांत जस्ट करंटली किए हैं, फ्रेश 2 दांत पे है। ईद तक प्रॉपर 2 दांत के हो जाएंगे। अच्छा, मतलब अभी एक दांत टूटा है तो ईद तक प्रॉपर 2 दांत हो जाएंगे। 2 दांत के है, 90% 2 दांत के। अच्छा, 98% 2 दांत के। कोई भी मतलब 4 दांत का एक हाथ रिया तो वैसे एक बकरा है 4 दांत का, जो आपको मैं बता दूंगा आगे की वीडियो में जब बकरे बाहर निकलेंगे तब। ठीक है। तो ये बकरों का क्या क्या वेट है इन लोग का? एवरेज बकरों की पट्टी पकड़े तो 65 प्लस के चल रहे, 65 to 80 केजी के रेंज में है, जो करंट बोल रहा हूँ। ईद तक इंशाअल्लाह ताला और आगे बढ़ने की उम्मीद है। इंशाल्लाह। तो ये बकरों का इतना वेट आपने लेके आए 2 दांत पे, तो इन लोगों को खाना क्या देते हैं आप? जी, तो मैं 2 दांत में तो नहीं खरीदा उनको मैं छोटे थे तभी खरीदा। छोटी से उनको मैं खिदमत करके उनकी जो फीडिंग मैंने एकदम स्पेशल रखा हूँ। जो नॉर्मल बकरों की फीडिंग जैसे हरी पत्ती और दाना दे के बकरे बड़े करते, वैसे नहीं। मेरा स्पेशल डाइट्स है, वो डाइट्स फॉलो करता हूँ, जिसमें विटामिन, प्रोटीन्स, ऑयल एज सीजन, एज रिक्वायरमेंट ऑफ द गोट, वो हम उनको प्रोवाइड करते हैं। तो आप उसको थोड़ा एलैबोरेट कर सकते हैं? एलैबोरेट इन सेंस, अभी मेरा फॉर्मूला तो आपको बता नहीं सकता हूँ मैं क्या है फॉर्मूला देता हूँ, क्योंकि वो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस फॉर्मूला है, जो मैंने काफ़ी सालों के एक्सपीरियंस के बाद ये फॉर्मूला अपने पर्सनली बनाया हूँ। तो ये गोट फार्म चालू हो गया अभी कितना साल हो गया? ये मेरा फर्स्ट ईयर है। ये मेरा फर्स्ट ईयर गोट फार्म चालू किया। जैसे मेरे शौक तो हम लोग को घर से ही है, जो हमारे छोटे बच्चों को बकरों का शौक है। और कहते हैं ना कि बकरी पालना रसूल की सुन्नत है, तो ये सुन्नत हमारे घर में पहले से ही, कि बकरे घर में पहले से रखते थे हम लोग, तो वहाँ से शौक शुरू हुआ है। ये बकरों का क्या रेट रहेगा? रेट तो अभी खूबसूरती का रेट नहीं बोल सकते कोई, फिर भी आपको अंदाज़ा बोलो तो 35 के ऊपर से ही स्टार्ट होगा, 35 प्लस ही स्टार्ट होगा। तो ये आप नग में बेचोगे या फिर आप अपना वेट के हिसाब से बेचोगे? बेशक इसको नग में बेचा जाता है, क्योंकि मेरी बिलीव ये है कि बकरों कुर्बानी जो बकरे अपन देते हैं वो खूबसूरती पे देते हैं, वेट के ऊपर नहीं देते। वेट तो कसाई से अपन खरीद सकते हैं, जो असली कुर्बानी बोलते हैं वो खूबसूरती और खिदमत पे होती है। तो यहाँ पे सिर्फ तुमको खूबसूरती पे मिलेगी। तो यहाँ पे मैं देख रहा हूँ सब 2 दांत पे बकरे हैं। तो ये बकरों को अगर अगले साल तक के लिए वेट कराया जाए तो ये लगता है ये अच्छा रिजल्ट देंगे? अल्लाह बेहतर जानता है। मैं इसके ऊपर मैं बड़ी बात तो नहीं कर सकता हूँ। माशाल्लाह मेरे पास जो रेंज के बकरे हैं, जो सारे नहीं बोल सकता हूँ, उनमें से कुछ चूज कर से रखा हूँ मैंने, जो आपको रिजल्ट 100 प्लस कंफर्म देगा। ऐसे बकरे हैं नस्ल मेरे पास, जिसकी प्योरिटी है वाइट आइज में, पिंक स्किन में, और वेट 100 प्लस गारंटी मिल जाएगी वो। तो आप आपके पलाई की डिटेल्स दे सकते हो? मतलब अभी जो सपोज अभी खरीद लेता है
आपके बकरे अभी खरीद लेता है और खरीद के मतलब वो पैसे आप उसको अभी देना पड़ेंगे फुल पैसे, या फिर ईद के टाइम लेते जाते समय देखो देना अभी पड़ेंगे? ईद के लिए तो अभी ज़्यादा टाइम नहीं, एक ही महीना है, तो इफ मैं तो अभी पैसे एडवांस में जैसे खरीद लिया आपने बकरा, तो आपका पेमेंट पूरा क्लियर करना पड़ेगा, 100% क्लियर करना पड़ेगा। और उसमें फिर एक महीने में अगर बकरे को इन केस कोई नुकसान होता है तो? देखो अल्लाह को बेहतर पता है कि नुकसान होता नहीं होता, मगर हमारे हाथ साइड से 200% उस पर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेके हम उसकी खिदमत करेंगे, और आना जाना तो अल्लाह के हाथ में है, तो हम उसकी गारंटी दे नहीं सकते, पर 99.9% हम उसको सिक्योर रखेंगे, दवाई पानी जो भी है। फिलहाल तो हमें ये जरूरत नहीं कि मेरे बकरे यहाँ पे सेट ऑलरेडी, किस बकरे को बीमारी होती है, जो बकरे नए आते हैं मेरे यहाँ पे छोटे से बड़े हो गए तो सेट है, इनको कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे। हाँ, ये आपने अच्छी बात कही। क्या मतलब बकरों को अभी कुछ होना या बीमारी पकड़ना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि आप बचपन से वो बड़े हो गए। और एक बात इंक्लूड करना चाहता हूं, मैं इनको ऑलरेडी वैक्सीन दे चुका हूँ, तो ये ऑलरेडी वैक्सीनेटेड बकरे, तो इनको एडिशनल कोई बीमारी अंदर आने से पॉसिबिलिटी नहीं, बल्कि मौत तो अल्लाह के हाथ में, तो उसके ऊपर तो मैं गारंटी नहीं दे सकता, तो अल्लाह भी बेहतर जानता है। तो इनके पूरे वैक्सीन हो चुके हैं अभी? जी जी, वैक्सीन पूरे हो गए इनके सारे, वैक्सीन जो रिक्वायरमेंट वैक्सीन है सीजन वाइज वो सारे दिए जाते हैं इनको। तो जो अभी आप बकरे सिर्फ बेचने के लिए लाते हो या फिर आप इनको पलाई पे भी रखते हो? आपके ऊपर डिपेंड है, अगर आपको बकरा पलाई पे यहाँ पे रखना है रख सकते हैं, मगर वो उसके लिए जो बाहर से बकरा आएगा उसको पहले चेक करना पड़ेगा कोई बीमारी है या नहीं है, कि मेरे पास सेट बकरे के बीच में नया बकरा छोड़ता नहीं कभी, तो उसको अलग आइसोलेट करके उसको वैक्सीनेट करके फिर उसके अंदर लूँगा, और पलाई रखता हूँ, मैं लेता हूँ। तो पलाई में आप अंडुल खस्सी दोनों लेते हो? नहीं, अभी बेसिकली मैं खस्सी में ही कंसंट्रेट कर रहा हूँ, अंडुल के लिए स्पेस ज़्यादा चाहिए। मैं मेरा यहाँ का आप देखोगे बाड़े का ज़्यादा बड़ा बाड़ा तो नहीं रखा हूँ, मगर मेरे बकरे पूरे दिन यहाँ पे खुले रहते हैं, बकरों को बांध के कैद में नहीं रखता हूँ, कि बकरे की जो एबिलिटी रहती है, जो रहन सहन तो खुले में रहता है, जो बकरे खुले में होते हैं वो बकरे खुशी होते हैं और बनते भी है, उस वातावरण में रखना चाहता हूँ मैं बकरे। तो अंडुल के लिए केज बनाना पड़ता है, वो केज का सिस्टम मैंने किया नहीं यहाँ पे। ओके, तो क्या क्या रेट डिसाइड किया आपने पलाई का? फिलहाल तो बकरों के वेट के ऊपर पलाई का डिसाइड होता है, और अगर आपके 50 किलो के ऊपर बकरे हैं तो उसके 3000 रुपये लेता हूँ, अगर आपके और एक्सट्रीम बकरे 80 किलो 90 किलो 100 किलो के बकरे हैं तो उसका अलग रेट होगा। ठीक है, तो अभी हम लोग बकरे दिखाना शुरू करते हैं, जरूर, एक जरूर, बकरा इंशाल्लाह। दिखा देते हैं, तो लोगों को भी पता चलेगा कि आपके पास क्या माल है, और अगर उनको पसंद आता है तो स्क्रीनशॉट लेंगे और आपको कॉल करेंगे, तो आप उनको उसका रेट बता देंगे क्या है। जी जरूर जरूर। मैं इसके पहले एक पॉइंट डालना चाहता हूँ, मैं क्या मेरे पास मैं अकेला यहाँ पे नहीं काम करता, मेरी टीम है यहाँ पे, स्पेशलिस्ट टीम है जो बकरों के बारे में जानकारी रखते हैं, उनके फीड दवाई पानी सब लेके उनको डिटेल आइडिया है, वैसी टीम बना के रखा हूँ यहाँ पे। उस दौरान का आपको जस्ट ये मैं इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। नफीस भाई, आप बकरों को दिखा सकते हो अभी? एक एक करके बकरा दिखाते हैं हम लोग, एक एक करके आप आगे। थोड़ा चला के बताओगे? थोड़ा धूप में ले लो, धूप में थोड़ा अच्छा उसका दिखेगा। बस। अब ये बकरी की क्वालिटी देखोगे आप, जैसे भाई ने बोले इसकी वाइट आइज है, प्योर वाइट आइज है, ये हैदराबादी क्रॉस है, ये कान देखो माशाल्लाह पिंक गुलाबी बकरा है। कितनी लेंथ रहेगी कान की? कान की लेंथ 15-16 होना चाहिए। 15-16 के बीच में, मैं मेजर तो नहीं किया, पर 15 के एवरेज में पकड़ लो। अच्छा, ये बकरे का लमसम वेट कितना लगता है आपको? ये 70 क्रॉस है। अच्छा ठीक है, आप दूसरा दिखा दो, एक की छोड़ दो, नफीस का दूसरा। थोड़ा चला के बता दो ना इसे। हाँ बस, ये
ये बकरा देखिए अब, इसके कान देखिए, लेंथ देखो कान की, फिल गुलाबी, मार्बल सिंग, मार्बल हुड। अभी इसने सिर्फ 2-3 दिन पहले दांत निकाला है, 2 दांत अभी तैयार हो रहा है। माशाल्लाह बकरा तो बहुत शानदार है। माशाल्लाह ये भी पूरा, ये तो फुल वाइट दिख रहा है, इसमें कोई स्पॉट भी नहीं है, कोई दाग नहीं, जैसे बेदाग बकरा एकदम बेदाग। चांद पे दाग है, हमारे ये चांद पे हमारे दाग नहीं है। इसके देखो कान देखो, वही लेंथ के कान में लेंगे, विथ वाइट आइज, रोमन नोज, पूर तुम्हारे मार्बल, माशाल्लाह बहुत बेहतरीन क्लीन बकरा है। दूसरा बकरा दिखाओ। ये बकरे की डिटेल बता सकते हो आप? ये सोजत लाइन के, सोजत ब्रीड का ही बकरा है। इसकी भी 2 दांत ही है, ज़्यादा बड़े ये नहीं है, 2 दांत के बच्चे। इज ऑल्सो अराउंड 70 kgs। वही रेंज 70s के रेंज में आपको बकरे मिलेंगे यहाँ पे। माशाल्लाह बकरा भी ये भी खूबसूरत है, सिर्फ पीछे छिट्टे हैं, बाकी पूरा बकरा सब है। सोजत में थोड़े बहुत कहाँ कोई बकरे में छिट्टे आना जरूरी है, क्योंकि वो प्योरिटी का निशानी होती है। जी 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 बिल्कुल। इधर ही रखो, इधर ही रखो। माशाल्लाह ये भी बहुत खूबसूरत बकरा है। अब ये तो मिनी घोड़ा बोल सकते हैं इसको आप। हाइट बॉडी माशाल्लाह इसकी इतनी अच्छी है, लंबे कान है, और ये 80 kg के करीबन पहुंच गए हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत बेहतरीन। ये भी पिंक पिंक लग रहा है। इसकी हाइट कितनी है? हाइट इसकी माशाल्लाह बहुत बेहतरीन है। इसकी हाइट अभी 37-38 के करीबन पहुंची है। माशाल्लाह माशाल्लाह। दूसरा बकरा माशाल्लाह ये भी बहुत बेहतरीन बकरा है, इसकी सिंग भी अच्छी बड़ी है। ये एकदम बोलते ना एक्सोटिक टाइप ऑफ सोजत है, बड़े बड़े सिंग के इसके, रेयर ब्रीड है। ये भी 2 दांत किया हुआ है, एंड ही इज ऑल्सो अराउंड 75 प्लस का बकरा है। ये सारे 2 दांत के बकरे, 75 प्लस का बकरा है। आप स्किन देखिए, सारे की स्किन पिंक है, काली काली स्किन एक भी नहीं। चलो फरीद भाई आपके बकरे ना सब गोल गोल है। अल्लाह ने नवाजा है, हमें खिदमत का मौका दिया था, खिदमत कर रहे हैं कुर्बानी के लिए। अल्लाह जो खरीदे बकरों को उनकी कुर्बानी कबूल करे, हम तो ये दुआ करते हैं। इंशाल्लाह। ये देखो, ये आपको पाकिस्तानी टेडी बकरा दिख रहा है, टेडी बकरा पाकिस्तानी, उस टाइप का बकरा। मैं ये नहीं बोलता टेडी बकरा है, वो उस क्वालिटी में है कि छोटे खजूरी कान है, माशाल्लाह पूरा गोल है, पूरा पिंक है। ये भी अराउंड 70 kgs के लगभग बकरा है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। फरीद भाई के सब बकरे एकदम खूबसूरत है। तो ये हटा दोगे क्या बकरे को? ये भी सोजत का बकरा है, मुंडा है ये है आपको बोला 2 दांत से 4 दांत वाला, ये 4 दांत वाला बकरा है। देखिए 4 दांत किया बकरा। अच्छा शेप अच्छा है उसका, कमान एकदम अच्छी है माशाल्लाह। अल्लाह ने सुना मारना, अल्लाह बुरी नजर से बचाए। नेक्स्ट ये सोजत गुजरी पैटर्न में बकरा है, ये भी 2 दांत का है, ये 60 का प्लस बकरा है। अच्छा माशाल्लाह, ये बकरा भी बहुत अच्छा है। दूसरा बकरा दिखाओ। ये कौन सी नस्ल है फरीद भाई? ये हमारे घर की प्रोडक्शन है, जो मैंने बोला ना, हमारे घर पे बच्चे पले थे, वो बच्चों को ब्रीड है। ये गुजरी है, प्योर गुजरी और अजमेरा क्रॉस में निकले हैं। ओके। ये भी 65 प्लस का बकरा है, माशाल्लाह 2 दांत पे है अभी भी। माशाल्लाह इसकी स्किन बहुत शाइनी है, शाइनी बकरा है एकदम, सिंग भी एकदम बुल के यूनिक सिंग है एकदम। माशाल्लाह। ये अंदर और एक बकरा दिख रहा है, ये एक अंडुल है क्या? जी ये अंडुल है, ये अंडुल हमारा सोजत में अंडू है, जो आपको झालर आपकी इसकी दिखेगी कैसी है, लंबे कान। आपको इसका तो डिसाइड नहीं किया है, बस बेसिकली हम इसकी ब्रीडिंग रखेंगे। 2 दांत पे वाइट आइज में है। माशाल्लाह। इसको भी बाहर निकालो ना, इसको थोड़ा चला के बताऊँ। आजा नफीस आजा, इसको थोड़ा उधर चलाओ ना।
माशाल्लाह बकरा बहुत खूबसूरत है। नफीस भाई पीछे लो। तो फरीद भाई ये दूसरा बाड़ है अपना, जी जी जी। तो इसमें भी अच्छे बकरे दिखे ना माशाल्लाह। थोड़ा उससे थोड़ा लाइट वेट है क्या लोग का? ये थोड़ा 19-20 का फर्क है, इसके लिए दोनों को अलग रखा गया है कि वो बकरे थोड़े बड़े थोड़े हल्के मार देते हैं। अच्छा नफीस भाई एक एक करके फटाफट निकाल दे अपन। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत बकरे थे। ये देखिए ये आपको फुल वाइट आइज में लंबे कान गुलाबी चमड़ी और ये तकरीबन 80 किलो का बकरा है। माशाल्लाह ये बकरे में जस्ट अभी दांत निकाला है। ठीक है दूसरा पकड़ा, थोड़ा सा आराम से पकड़ो नफीस भाई। निकाल दो ना, एक सब निकाल दो इसमें निकाल दो। ये एक साथ में निकल के मतलब नहीं, ये तो एक एक बकरा मिलेगा नहीं इसके लिए। हाँ उसको थोड़ा सा आराम से। ये उसकी जोड़ी का बकरा है। माशाल्लाह पीछे पीछे बंद कर। इसकी जोड़ी का बकरा है ये वाइट आइज में लॉन्ग ईयर्स गुलाबी चमड़ी। माशाल्लाह वही एंगल से देखिए फुल गुलाबी चमड़ी है, गुलाबी फुल वाइट हुर। माशाल्लाह। ये रेंज 60 टू 65 किलो के बीच की रेंज है। दूसरा पकड़ा नफीस भाई। ये देखिए लेंथ, कानों की लेंथ मेरे बकरों की सबकी माशाल्लाह है। बस वाइट आइज, माशाल्लाह वाइट आइज फुल गुलाबी। दूसरा पकड़ा नेक्स्ट। ले इसको बड़ी सी वाली बोले ले सब फटाफट सबके लिए बताओ। माशाल्लाह ये भी बहुत वाइट आइज मतलब आपको 70-80% आपको वाइट आइज के बकरे मिलेंगे यहाँ पे। ये थोड़ा सा हाइट में कम है, हाइट कम है इसकी, लेकिन तगड़ा पकड़ा है। वेट अच्छा है इसका। दूसरा पकड़ा। वाइट आइज लॉन्ग ईयर्स। उसके आँख के ऊपर वो जो लग रहा है ना वो येलो, वो अल्लाह ने काजल लगाया उसको। माशाल्लाह बहुत अच्छा लग रहा है। गुलाबी माशाल्लाह। नेक्स्ट बकरा। रोमन नोज गुलाबी। ये इसका एक रेंज बता सकते हो क्या, कितने में हो जाएगा ये? आप आइए जब पसंद करिए, इसके बाद आपको रेंज खोली जाएगी। 35 से शुरुआत होती है मेरी ऐसे। जी ठीक है। नेक्स्ट बकरा। बकरे भी कांटे नहीं है।
माशाल्लाह बकरे तो सब एकदम ऐसा चंचल है कि मतलब हाथ में नहीं आए। ये अभी बोले रहे, ये अदन बकरा है। अच्छा ईद तक इंशाल्लाह अल्लाह चाहे तो अदाप्ट कर लेगा, मगर एक थोड़ा अदन था, हल्का बकरा है ये। मगर इसके कान की लेंथ और आईज इसकी वाइट है, माशाल्लाह। फुल प्योर गुलाबी है। ये अदन बकरा है अभी। इसके लिए एकदम चंचल है, एकदम चंचल। भाग रहा, हाथ में नहीं आ रहा था। किसी को पलटी करना है तो कर सकते हैं। ये भी एकदम मस्त गोल बकरा है। गोल बकरा आप बोल रहे हैं, व्हाइट आइज। इसका अबलग कलर है, एक साइड पे ब्राउन है और एक साइड पे व्हाइट है। अबलग है, रोमन नोज, व्हाइट आइज, गुलाबी। माशाल्लाह। नेक्स्ट बकरा। लीने वाला। ये देखिए, इसने भी जस्ट 2 दांत तोड़ा है इसने अभी। फुल गुलाबी है, मतलब अभी व्हाइट आइज अच्छा, और गुलाबी बच्चा है। थोड़ा सा उसको चला के बताओ ना। अच्छा अच्छा बकरा है। बहुत फुर्तीला, बहुत हलचल वाला बकरा है। ये जगह में एक जगह में खड़ा छोड़ो, रहता तो है। कान मत वैसे पकड़ो। छोड़ दो, खुद भाग जाएगा अभी। अभी लास्ट अपने पास ये है। अभी ये आपके पास मकाचीना। ये मकाचीना है। माशाल्लाह ये बहुत 60 बेहतरीन। 65 के रेंज में वेट है इसका। हाइट अच्छी है इसकी। ये भी 2 दांत पे की है। माशाल्लाह। छोड़ दो उसको, छोड़ दो, चलेगा वो। माशाल्लाह फरीद भाई, सब बकरे एकदम अच्छे थे। तो आप आपका नंबर बता दें कि क्या किस पे कॉल करना चाहिए। मेरा व्हाट्सअप नंबर ले लो, 9167116211। और काइंडली व्हाट्सअप पे मैसेज कर, जो आपको इंटरेस्टेड स्क्रीनशॉट ले लो, व्हाट्सअप पे डालो। फ़ोन मेरा ज़्यादा बिजी रहेगा और मैं सब हर कॉल को आंसर नहीं कर पाएंगे, तो आप बुरा ना मानो उसका। व्हाट्सअप पे आप डिटेल डाल दो, आपको मैं कांटेक्ट जरूर कर लूँगा उस पर। इंशाल्लाह। इंशाल्लाह।